15:40 के आसपास है भैया। और ये देखिए चार्जिंग चल रही है। भैया जी का कहना है कि इन्वर्टर कट ऑफ नहीं करता है। चलिए इसको हम करंट देते हैं दूसरी बैटरी का। ये देखिए कट ऑफ हो गया बैटरी चार्जिंग। आगे 10 एम्पेयर और यहाँ एक वोल्ट भी हमारे हो गए 1370 1380 के आसपास।